हेलो गाइस, हाउ आर यू ऑल। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ शाही टुकड़ा की रेसिपी। सबसे पहले हम पैन में हाफ लीटर दूध लेके इसको कंटिन्यू हम चलाते रहेंगे। इसको कंटिन्यू चलाते रहना है जिससे ये जले नहीं हो और पैन में स्टिक ना हो। बीच में हम कुछ ड्राई फ्रूट्स भी चॉप करके रख लेंगे, हम इसमें बाद में उसको यूज़ करेंगे। सो मैंने पिस्ताचो एंड बादाम लिया है। कंटिन्यू चलाते रहेंगे दूध को जिससे ये जले नहीं। आप देख सकते हो ये पहले से थोड़ा कम हो चुका है। एक्चुअली इस पॉइंट में मैंने चीनी ऐड कर लिया था। मैंने 2 बड़े चम्मच चीनी ऐड की हो इसमें। इस पॉइंट पे वो रिकॉर्ड नहीं हो पाया। सो आप इस पॉइंट पे इसमें 2 चम्मच चीनी ऐड कर सकते हो। फिर मैंने कुछ सैफरन के स्ट्रैंड्स डाले हैं और उसके बाद इसको कंटिन्यू फिर से चलाएंगे। कंटिन्यू चलाने के बाद आप देख सकते हो पहले से काफ़ी कम हो चुका है। इसे ध्यान देना कि पैन ये नीचे से वो स्टिक ना हो, अदरवाइज़ इसका टेस्ट बहुत ख़राब लगेगा। इसके बाद हम इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद हम इसको फिर से चलाते रहेंगे। इसमें बस एक बात ध्यान देने वाला है कि ये कहीं से भी स्टिक ना हो, पैन के साइड से भी और नीचे से भी वो स्टिक ना हो। आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा कलर आ चुका है और हम इसको कंटिन्यू तब तक चलाएंगे जब तक ये थोड़ा सा गाढ़ा नहीं हो जाए, क्योंकि ये ठंडा होने के बाद ऑलरेडी गाढ़ा हो जाता है रबड़ी। आप देख सकते हो काफ़ी कम हो गया है, ऑलमोस्ट हमारा बनने वाला है ये। इधर जब तक ये बने तब तक हम एक पैन लेंगे, उसमें 1/4 कप चीनी और 1 कप पानी डाल के इसकी चाशनी बनाएंगे। अगर आपको पसंद है तो आप इसमें इलायची के दाने ऐड कर सकते हो, बट मुझे चाशनी में इलायची नहीं पसंद है, सो मैंने यूज़ नहीं किया। और इसको भी अच्छे से मिक्स करके इसको भी अभी हम 5 से 7 मिनट तक पकाएंगे, जब तक चीनी पूरी घुल जाए और थोड़ी सी चाशनी गाढ़ी हो जाए। इधर हम देखेंगे हमारा रबड़ी ऑलमोस्ट डन हो चुका है। इसको एक मिनट के लिए और चलाएंगे। इसके बाद हम गैस को अभी, क्योंकि ये ठंडा होने के बाद काफ़ी गाढ़ा हो जाता है, सो अभी हम गैस को बंद कर देंगे। ये ऑलमोस्ट मतलब पूरा डन हो चुका है, सो अब हम इसे बंद कर देंगे। चाशनी में ध्यान देंगे, चाशनी भी अब बॉयल होने वाला है। तो चाशनी में एक अच्छा सा बॉयल आने के बाद उसमें हम कुछ फ्रेगनेंस के लिए ऐड कर लेंगे। मैंने इसमें गुलाब जल ऐड करिया है, सो आप ऐड कर सकते हो। टोटली अप टू यू कि आपको क्या पसंद है या क्या नहीं है। अब हम रबड़ी हमारी पूरी बन गई है तो हम गैस ऑफ कर देंगे। इधर चाशनी भी हमारी ऑलमोस्ट डन हो चुकी है। इसमें मैंने गुलाब जल, क्योंकि मैंने गुलाब जल को मैंने अलग से कंटेनर में रखा है, सो मैंने कुछ ड्रॉप्स इसमें यूज़ किए हैं ताकि चाशनी का टेस्ट थोड़ा सा और बेटर हो। सो आप यूज़ कर सकते हो। हमारी चाशनी भी बन के रेडी हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे, इसका भी गैस ऑफ कर देंगे। ब्रेड को हम तिकोने शेप में कट कर लेंगे। कट करने के बाद अब हम इसे घी में फ्राई करेंगे। घी मैंने लिया है, मैंने घर का बना हुआ घी लिया है, तो आप अगर घर में नहीं है तो आप बाहर का यूज़ कर सकते हो। घी हमारी गर्म हो चुकी है। अब हम इसमें ब्रेड की एक स्लाइस डाल के उसको डीप फ्राई करेंगे जब तक दोनों तरफ से ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो आप कंटिन्यू ध्यान देना है कि ये जले नहीं और साइड से अच्छे से कुक हो जाए, एक अच्छे से कलर आ जाए, मतलब टोटली फ्राई हो जाए। सो आप देख सकते हैं कि ये भी एक साइड से कुक हो रहा है। हमारा ब्रेड फ्राई हो चुका है, सो अब हम इसको एक टिश्यू पेपर पे निकाल लेंगे। ऐसे करके हम सारे ब्रेड्स को फ्राई कर लेंगे। अब हम प्लेटिंग करेंगे इसका। सबसे पहले हम प्लेट में रबड़ी डालेंगे, अच्छे से थोड़ा सा मिला देंगे और इसके बाद ब्रेड के एक स्लाइस को लेंगे, उसको चाशनी में डिप करेंगे। बोथ साइड से इसको अच्छे से डिप करेंगे और फ्री निकाल के इसको रबड़ी वाली प्लेट में रखेंगे। ऐसे करके सारे ब्रेड को हम कर लेंगे।
इसके बाद फिर हम क्या करेंगे, चाशनी अगर आपको बहुत ज़्यादा मीठी पसंद हो तो आप और रबड़ी यूज़ कर सकते हो, बट ऑलरेडी काफ़ी मीठा हो चुका है, सो मुझे उतना मीठा पसंद नहीं है। इसके बाद सारा ब्रेड को ऐसे करने के बाद फिर हम इस पे ऊपर से एक लेयर और रबड़ी के डाल देंगे। रबड़ी डालने के बाद हम इसको अच्छे से गार्निश कर देंगे जो ड्राई फ्रूट्स थे, पिस्ताचियो एंड आलमंड से। आपको ये रेसिपी कैसी लगे प्लीज़ कमेंट करके बताना, और प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल एंड शेयर माय वीडियोस विद योर फ्रेंड्स एंड ऑल। थैंक यू वेरी मच। इसको अच्छे से गार्निश वार्निश करके फिर आप खा सकते हो, इंजॉय कर सकते हो। काफ़ी यम बनी है, हमने टेस्ट किया, बहुत यम बनी है। सो प्लीज़ एक बार आप इसको घर में ज़रूर बनाना। थैंक यू ऑल, बाय।